हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज मैं ऐसी दिव्य जड़ी बूटी के बारे में जानकारी दूंगा जो सर्दी, खांसी, बुखार, नज़ला हर प्रकार की बीमारी में काम आती है। पी लिया हो गया, थकान थकान जैसी रहती है, कमजोरी बहुत शरीर में आ गई है, तो उसके लिए मैं बहुत ही ज़बरदस्त जड़ी बूटी के बारे में जानकारी दूंगा और बहुत ही कारगर है। अगर आप इसे कंटिन्यू 2-3 महीने तक करेंगे तो आपकी जो बीमारियां हैं, सर्दी, खांसी, बुखार, हर महीने बीमार पड़ते हो, हर महीने डॉक्टर के पास जाते हो, या मौसम परिवर्तन की वजह से आपको सर्दी, खांसी, नज़ला, बुखार होता ही रहता है, आप स्वस्थ नहीं रहते हो और डॉक्टर के पास जा के थक गए हो और फिर भी आप स्वस्थ नहीं हो पा रहे हो, तो इसके लिए मैं बहुत ही अच्छी जड़ी बूटी के बारे में जानकारी दूंगा और बहुत ही कारगर है, क्योंकि यह एक ऐसी दिव्य जड़ी है जिसकी जड़ आप काट दें फिर भी वो पेड़ पर चलती रहती है, और आप पेड़ पर लपेट दोगे उसको फिर भी वो चलती रहती है, वो मरती कभी नहीं है, सूखती कभी नहीं है। अगर पेड़ पे उसको लपेट दोगे तो वो कहीं न कहीं से उसका अंश खींच लेगी और चलती रहेगी, और यह इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूत भी करती है और ब्लड सर्कुलेशन को भी बढ़ाती है, और हर प्रकार की बीमारी में इसको दिया जा सकता है, बहुत ही कारगर है। और सर्दी, खांसी, बुखार, नज़ला चाहे कितने ही दिन पुराना क्यों ना हो, आप उसे करेंगे, उसका सेवन आप करेंगे, उसको डेली आप पिएंगे, तो आपकी जो समस्या है वो भी धीरे धीरे समाप्त हो जाएगी और आप जीवन में कभी बीमार नहीं पड़ोगे। अगर आप उसको कंटिन्यू आप लेते रहेंगे तो आप स्वस्थ रहेंगे और आपको कोई भी बीमारी छू नहीं पाएगी, क्योंकि यह एक ऐसी दिव्य जड़ी बूटी है। इसको कैसे लेना है और कब लेना है वो मैं आपको बताऊंगा, और वह कौन सी जड़ी बूटी है वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें, शेयर ज़रूर करें, और चैनल पर पहली बार आए हो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो दोस्तों, वह जड़ी बूटी क्या है? वह है गिलोय है। गिलोय जिसको काटने पर चंद्र बिंदु जैसा निकलता है और पान जैसे उसमें पत्ते रहते हैं और छोटी छोटी उसमें गठाने रहती है। आप पहचान करें और उसको लेना कब है? सुबह शाम आपको 3-4 इंच लकड़ी तोड़ ले, उसकी डंडी तोड़ ले और उसको छील ले, ऊपर की जो छिलका रहता है उसको निकाल ले और उसको कूट पीस करके 2 गिलास पानी में आप उसे डाल दें, उसको अच्छे से पकाएं और पका करके जब पानी आधा रह जाए तब उसे उतार ले। अगर ज़्यादा कड़वा लगता है तो आप उसमें मिश्री या गुड़ मिला सकते हैं। मिश्री कौन सी? धागे वाली मिश्री आप मिला सकते हैं, अपने स्वाद के अनुसार गुड़ और मिश्री मिला सकते हैं। ये बहुत ही ज़बरदस्त है और आपका शरीर, आपका स्वास्थ्य एकदम फिट रहेगा और हर प्रकार की बीमारी इससे दूर रहेगी। ये पीलिया के लिए भी बहुत ही कारगर
दवा है और ब्लड को प्यूरीफायर भी करती है और स्किन को जमा रखती है। ये बहुत ही अच्छी जड़ी बूटी है। इसको अमृता के नाम से भी जाना जाता है। ये गिलोय है, हर जगह पाई जाती है। आप और कहीं से भी इसको प्राप्त करें और अपने घर पर भी इसको लगा सकते हैं। और यह जंगल झाड़ियों में भी आपको कई बार देखने को मिलती है और नर्सरी में भी आपको मिल जाती है और इसको लोग हर घर में भी लगाते हैं। आप इसकी थोड़ी डंडी ला कर के अपने घरों में लगाएं और जब भी आपको सर्दी खांसी बुखार आए तो 3-4 दिन तक इसका काढ़ा बनाकर आप पिए, आपकी बुखार चली जाएगी। आपको डॉक्टर के पास नहीं जाना पड़ेगा, आप घर पे ही ठीक हो जाओगे। और ये इतनी चमत्कारी औषधि है, आप इसका प्रयोग करेंगे तो आपके शरीर में इतना चमत्कार होएगा कि आपकी देखते देखते आपकी बुखार चला जाएगा। सर्दी खांसी बुखार सब आपका एकदम ठीक हो जाएगा। बहुत ही अच्छी औषधि है और ये कभी मरती नहीं है। ये गिलोय अमृता एक ऐसी जड़ी बूटी है, अगर इसको बीच में से भी काट दिया जाए, अगर पेड़ पे लटकी हुई है, चढ़ी हुई है और नीचे से आप काट दोगे तो सूखेगी नहीं, ये चलती रहेगी। अगर इसकी थोड़ी बहुत भी बेल आप किसी पेड़ पर लटका देंगे, लपेट देंगे तो ये चलती रहेगी, सूखती नहीं है। ये बहुत ही चमत्कारी औषधि है। आप इसका प्रयोग करके लाभ उठा सकते हैं और आप इसे कंटिन्यू अगर आप पीते रहें तो आपको बीमारी छू भी नहीं सकती है। हर प्रकार की बीमारी में ये बहुत ही कारगर है। आप इसे लें क्योंकि यह एक इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूत करती है, एंटीबायोटिक का काम करती है और बहुत ही चमत्कारी औषधि है। प्रकृति ने हमें सब कुछ दिया है, डॉक्टर के पास जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। हम आयुर्वेद पहले अस्पताल नहीं थे, बड़े बुजुर्ग पहले के थे, वो सब ऐसे ही काढ़ा बना बना कर पीते थे। तुलसी हल्दी अदरक ऐसे ही पानी में उबाल कर गुड़ मिलाकर अजवाइन मिला कर के पीते थे और उसमें तिल्ली का तेल डाल कर के पीते थे तो सर्दी खांसी बुखार सब कुछ ठीक हो जाता था। और आज जो केमिकल का जो भोज्य पदार्थ हम लोग खा रहे हैं, अनाज भी केमिकल का, दूध भी केमिकल का, तेल भी केमिकल का, तो इससे कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है, बढ़ जाता है और हर प्रकार की बीमारियां उत्पन्न होती है। और हम धीरे धीरे आयुर्वेद को भूलते जा रहे हैं और इसका जो आयुर्वेद का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। आप इसे कम ज़्यादा मात्रा में भी आप ले सकते हैं और यह बहुत ही कारगर है। थोड़ा बहुत टाइम लग सकता है पर आप एकदम ठीक हो जाओगे, स्वस्थ हो जाओगे। और अगर आप अंग्रेजी मेडिसिन खाओगे तो अगर कंटिन्यू आपने 1 साल तक अंग्रेजी गोली दवाई खा ली और आप देखेंगे एक बीमारी के बाद में आपको दूसरी बीमारी निश्चित रूप से आ जाएगी। ये ध्यान रखना, कंटिन्यू किसी भी प्रकार की दवाई का सेवन नहीं करना चाहिए जो अंग्रेजी मेडिसिन है। आयुर्वेद को आप ले सकते हैं, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है और यह सस्ती है
और फ्री का नुस्खा है, इसमें कोई आपका खर्चा होने वाला नहीं है। आप इन्हें करें और लाभ उठा सकते हैं। बहुत से लोग ज़्यादा पैसा लगाते हैं और महंगी महंगी दवाइयाँ खरीदते हैं, उसे बड़े शौक़ से खाते हैं। और जो फ्री का जो दवाई रहती है आयुर्वेदिक, उसको खाना पसंद नहीं करते हैं। क्यों खाना पसंद नहीं करते हैं? क्योंकि उसमें पैसा नहीं लगा है। और जिस महंगी दवाई का जो पैसा लगा है, पैसा लगा है, तो उसको बड़े शौक़ से खाते हैं और टाइम टू टाइम उसको लेते हैं। तो ये भूल ना करें। इतनी महंगी दवाएं खरीदने की, खाने की ज़रूरत नहीं है। पहले आयुर्वेद पर फोकस करें, आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों का सेवन करें, तो हम धीरे धीरे स्वस्थ हो जाएंगे और हर प्रकार की बीमारी हम दूर कर सकते हैं। इतनी ताकत आयुर्वेद में है और आयुर्वेद बहुत ही प्राचीन काल से चला आ रहा है। बहुत सी ऐसी जड़ी बूटियाँ हैं जिससे हम हर प्रकार की बीमारी को जड़ से ख़त्म कर देते हैं। इतनी ताकत आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों में है। और एलोपैथिक मेडिसिन गर्मी की वजह से बीमारी को दबा दी जाती है और आप ठीक हो जाते हो। वो वापस कहीं ना कहीं उसका साइड इफ़ेक्ट रहता है। इसलिए आयुर्वेद अपनाइए और अपने जीवन को स्वस्थ बनाइए। तो दोस्तों, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू, धन्यवाद। वंदे मातरम। और कमेंट में हमें ज़रूर बताएं।